दोस्तों मेरे पास आया हुआ है सुजुकी एसएस। गियर बॉक्स में आवाज़ बहुत आ रहा था, तो ये जो कस्टमर है जिसे दिखाए थे, बनाए भी थे, तो आवाज़ प्रॉब्लम इसका सॉल्व नहीं हो रहा था। कभी बाई चांस आपके पास आया, आपको क्या क्या काम करना चाहिए, जो हमारी वीडियो आ रही है वो वीडियो आप देख सकते हो। आया हुआ है सुजुकी एसएस 125 सीसी BS4। आज इसका हमने गियर बॉक्स खोले हुआ है, गियर बॉक्स भी खोला हूँ मैंने। दोस्तों अभी ये गियर बॉक्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। क्या बताने जा रहा हूँ, क्योंकि ये जो गियर बॉक्स होता है, जो हमारे कस्टमर दूसरे का काम कराए, काम कराने के बाद क्या होता है आपको दिखा दे रहा हूँ मैं पहले अच्छे से। ऐसे आप कभी आपने खोले, अगर कभी गलती कर दी है तो बाद में फिर पूरा गियर सेट चेंज करना पड़ेगा। छोटा गियर का प्राइस देख लीजिए कितना प्राइस है, 2152 रुपया, 2152 रुपीज़। ये वाला गियर का प्राइस है। ये वाला गियर ये किस लिए चेंज होगा, किस लिए चेंज कर रहे हैं बाद में मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको प्राइस दिखा दे रहा हूँ। ये बड़ा गियर का प्राइस देख लीजिए, 712 रुपया। और ये तीसरा, ये बड़ा वाला, ये देखिए वाला, इसका जो प्राइस होता है 942 रुपीज़। ये आपको 3 गियर का मैंने बता दिया हूँ। अब ये गियर किस लिए चेंज होने जा रहा है, ये देखिए। ये गियर ये चेंज हुआ, ये समझ लो ये पुराना वाला है, ये नया वाला गियर बैठा दिए थे। ये बैठाने के बाद गाड़ी के अंदर बहुत गंदा साउंड आ रहा था। तो कभी भी आपको अगर पूरा सेट बैठाना है, पूरा एक कोई भी गियर एक नहीं बैठाना है ये वाला। ये भाई देखिए, अभी इसमें हमने जो जूना वाला है वो मैंने वो फिटिंग करके आपको दिखा रहा हूँ, पुराना फिटिंग कर दिया हूँ। अब इसमें ये वाला जब फिटिंग करने जाओगे, ये देखिए गियर अलग से मिलता है। ये ख़राब किस लिए हुआ, क्योंकि ये जब आप गियर बॉक्स जब ये खोल रहे हो तो खाली एक चीज़ का ध्यान देना चाहिए। क्या ध्यान देना चाहिए मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। मैं अभी इसको मैं ये निकाल दे रहा हूँ, देखिए निकल गया हुआ है, ये देखिए। अब इसको मैंने ये लॉक यहाँ का निकाल चुका हूँ। लॉक ऐसे बगैर लॉक निकाले ये बाहर आ जाता है, तो आप सोचोगे लॉक मैंने किस लिए निकाला। मैंने इसलिए निकाला कि नया चेंज करना है। अभी ये देखिए, ये छोटा वाला एक गियर होता है। ये गियर जब आप निकाल रहे हो बाहर, तो इसमें एक वाशर आता है, देख लीजिए। इसमें कैसे है, ये देखिए यहाँ एक वाशर लगा हुआ रहता है। ये वाशर कभी आपसे गिर गया, अब बाद में ये ऐसे वाला फिटिंग कर दिया। आपको दिखा भी दे रहा हूँ फिटिंग करने में क्या क्या चीज़ होता है, आपको मालूम पड़ जाएगा। ये बाद में यहाँ से ऊपर वाशर लगा देते, बराबर। अभी इसमें मैं ये वाला जो गियर होता है, ये वाला बड़ा वाला, ये गियर मैं पहले लगा दे रहा हूँ। वाशर कहाँ लगा हुआ है, इधर लगा हुआ है। अब ये वाला गियर लगाता हूँ मैं, दिखाता हूँ मैं, देखो कितना फ़र्क आता है इसमें। ये देखिए थोड़ा से ये नीचे गया हुआ है, और ये बड़ा वाला गियर मैं यहाँ लगा रहा हूँ मैं। ये देख के काम करना चाहिए। अगर आप गियर देख के काम नहीं किए, ये देखिए अभी यहाँ अगर देखने जाएंगे, ये देखिए थोड़ा से ये अंदर चले गया। अंदर जाने के बाद इसमें साउंड होना चालू हो जाता है। जब साउंड चालू होता है, तो कोई भी बंदा जैसे एक ही गियर डाल दिए, जैसे डाला हुआ था, या एक गियर डाल दिए, तीनों में से जैसे देखो 1 2 ये 3, तीनों में से कोई भी एक गियर अगर डालोगे, एक गियर, तो उसमें साउंड आना चालू हो जाएगा। आवाज़ बहुत गंदा आवाज़ मारता है। तो आपको अगर गियर एक ख़राब है तो आपको तीनों डालना है। जैसे ये बड़ा, ये अलग से मिलता है, देख लीजिए। मैं आपको दिखाया तो वापस दिखा दे रहा हूँ, ये अलग से मिलता है, तो आपको ये अलग से ख़रीदना है। अब ये मैचिंग भी देख लीजिए वाशर। ये वाशर गलती मत करना, क्योंकि गलती करोगे तो आवाज़ चालू हो जाता है। फिर आदमी क्या सोचता है कि यार गियर हमारी गाड़ी का ख़राब है। तो जो ये वाशर होता है नीचे लगाना चाहिए। नीचे लगने से देखो, अभी अच्छे से देख लीजिए कैसे है इसमें, फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देख लीजिए, ये अंदर गया, ये वाला भाग ऊपर आ गया थोड़ा से। अभी मैं इसको निकाल दे रहा हूँ शॉर्टकट में। अभी मैंने इसको निकाला हूँ लॉक। आपको लॉक निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नया डालने के लिए मैंने लॉक निकाला हूँ। तो ये जब नया आप डालने जा रहे हो,
तो ध्यान देना चाहिए। इसमें वार्सर आता है, देखिए 2 वार्सर लगा हुआ है, ये दोनों वार्सर यहाँ आता है, ये देख लीजिए वार्सर यहाँ लगा देता है, लॉक ऊपर लगता है। अभी इसको हम निकाल लिए। अब निकालने के बाद जो इसका वार्सर होता है, अब इसको हम नीचे लगाते हैं, इसको यहाँ लगा देते, देखिए यहाँ मैं लगा दिया हूँ। अब इसको मैंने वापस यहाँ फिटिंग कर दे रहा हूँ, देखिए ये देखिए अभी हल्का से ज़्यादा इधर बाहर आया हुआ है। अब इसको मैं जूना वाला गियर लगा दे रहा हूँ, इसको जूना वाला गियर लगा के अभी मैं नया गियर नहीं लगाया हूँ मैंने, और साउंड भी आपको नहीं सुनाया था मैंने, साउंड बहुत गंदा साउंड आता है। अब ये देखिए ये हल्का से देखिए ऊपर आया हुआ है, इतना ऊपर चलता है, देखिए ऐसे आप इसको फिटिंग करना चाहिए। अगर आपने जैसे वार्सर ऊपर नीचे कर दिया, गाड़ी का साउंड बहुत ज़्यादा आने लगेगा, एक तो ये, और दूसरा कोई भी अगर 3 में गियर में अगर आपकी गाड़ी का ख़राब है, तीनों में कोई भी एक गियर, तो आपको वापस रिपीट कर दे रहा हूँ मैं, यहाँ पर दिखा भी दे रहा हूँ। एक गियर ये डालना है, सिंगल गियर मिलता है, और दूसरा ये वाला गियर डालना है, ये महंगा है बहुत, और तीसरा ये डालना है। समझ लो 1 2 ये 3 गियर डालना है। कभी बाई चांस आपका गाड़ी का शॉप ख़राब होगा, ये वाला एक्सल ख़राब हुआ तो एक्सल अलग से मिलता है, ये अलग से आप खरीद सकते हो, ये इसके साथ में नहीं आता। इसके साथ में अगर लेने जाओगे तो आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा, खाली आप गियर ही ले सकते हो। तो इसको लेने की ज़रूरत नहीं है, खाली आप ध्यान देना चाहिए। देखिए 1 2 ये खाली 3 आइटम आपको लेना है। अगर आपको हमारे जानकारी, आपको हमारा अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन घंटी दबाओगे, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा बहुत ईजी से आपके पास पहुँच जाएगा।